तो गैज फिर से आप लोग का स्वागत है एक नई वीडियो में। तो यह मेरे पास टीवीएस कंपनी का अपाची RTR 160 BS6 न्यू मॉडल FI वाली वेरिएंट बाइक है और बाइक के इंजन से काफी ज्यादा झरझर का नॉइज आ रहा है। अब इस बाइक का मैंने कि बाइक में टाइमिंग चेन से काफी ज्यादा झरझर का साउंड रहता है। इस बाइक को हम टाइमिंग चेन को रिप्लेस करेंगे, तो आप लोग वीडियो में अंत तक मेरे वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिएगा। इससे पहले चले हम आपको बाइक को थोड़ा स्टार्ट करके टाइमिंग चेन का साउंड सुना रहे हैं। देख लीजिए टाइमिंग चेन से कितना ज्यादा नॉइज आ रहा है। तभी इस बाइक का टाइमिंग चेन को रिप्लेस करेंगे। एंड इस बाइक में यहाँ से हेड से ऊपर से इंजन ऑयल लीकेज कर रहा है। इस इंजन ऑयल को भी लीकेज प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करेंगे, लेकिन मेन है बाइक में कि टाइमिंग चेन को रिप्लेस करना है। और बाइक यहाँ पे देखिए कितना किलोमीटर चल गया अभी तक, वो भी आपको थोड़ा दिखला रहे हैं। बाइक 31,273 किलोमीटर चला हुआ और बाइक में टाइमिंग चेन का इशू आ गया है। तो चलिए फटाफट से बाइक से हम फ्यूल टैंक को ओपन करते हैं एंड बाइक से हम इंजन ऑयल बाहर निकालेंगे, मैग्नेट कवर को ओपन करेंगे, टापट कवर को ओपन करेंगे। उसके बाद ही बाइक में टाइमिंग चेन रिप्लेस हो पाएगा। तो आप लोग वीडियो में अंत तक मिलेगा, वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं कीजिए। इससे पहले आप लोग बाइक के रिलेटिव नॉलेजेबल कंटेंट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो फ्रेंड देखिए बाइक से हमने फ्यूल टैंक वगैरह परफेक्ट ओपन कर लिया और यहाँ पे देखिए इंजन ऑयल भी काफ़ी ज़्यादा लीकेज कर रहा है। इस पर हमने ऑलरेडी वीडियो बना रखे हैं। और ये TVS का न्यू बाइक में देख रहे हैं कि टैपर्ड कवर से इंजन ऑयल लीकेज करते रहता है। इस पर आप लोग क्या रिव्यू दीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। अभी चलिए फटाफट से बाइक में हम इंजन ऑयल को बाहर निकाले। चलिए टैपर्ड कवर को ओपन करते हैं, मैग्नेट कवर को ओपन करते हैं। उसके जस्ट बाद फटाफट से टाइमिंग चेन को रिप्लेस करें, क्योंकि देखिए बिल्कुल आस्ते से हमारा मैग्नेट कवर जो है ओपन हो गया। फटाफट से चलिए इसको हम साइड में रख देते हैं। पीछे में एक पत्ती रहता है, तो बहुत बार क्या होता है पत्ती बाहर गिर जाता है, इसको फिट करते होते हैं। जब भी आप इस पिनियन को फिट करते हैं तो उस टाइम इस पत्ती को जरूर ध्यान रखें, पत्ती अंदर नहीं गिरना चाहिए। गोटी रिंच लेकर हम ओपन कर ले। मैग्नेट को बाहर निकालने के लिए इस तरह का कुछ स्पेशल टूल्स आता है। इस टूल्स की मदद से हम मैग्नेट को फटाफट से बाहर निकाल लेंगे। और ये रहा हमारा मैग्नेट। देखिए मैग्नेट हमारा खुल करके बाहर आ गया। इसको साइड में रख देते हैं। ये टाइमिंग चेन का भी एडजस्टर लगा हुआ है, ऊपर वाला सभी पार्ट टाइट है। यहाँ पे देखिए टाइमिंग चेन कितना ज़्यादा ढीला है। अगर इसी को हम लोग अगर टाइम पे रिप्लेस नहीं करते तो आहिस्ते आहिस्ते क्या होता है कि आपने देखा कभी ना कभी बॉडी घिस देता है, टाइमिंग पार्ट घट जाता है। क्योंकि टाइमिंग चेन काफ़ी ज़्यादा ढीला होगा तो टाइम एक एक करके पार्ट जो है घिसने स्टार्ट हो जाएगा। जब भी आपको बाइक में मैकेनिक बोले कि आपके बाइक से टाइमिंग चेन जो साउंड रहा है, टाइमिंग चेन खराब हो गया, रिप्लेस करना पड़ेगा, तो तुरंत आप मैकेनिक के पास जाइए और बाइक का टाइमिंग चेन को रिप्लेस करा लीजिए। अगर टाइम पे इसको हम सर्विस नहीं देंगे, टाइमिंग चेन समय समय पे रिप्लेस नहीं करेंगे, साउंड आने के बाद रिप्लेस नहीं करते, आहिस्ते आहिस्ते और भी ज़्यादा आपको इंजन में प्रॉब्लम देखने को मिलेगा और आहिस्ते आहिस्ते वो प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिसके लेकर और अधिक पार्ट आपको रिप्लेस करना पड़ेगा। तो फ्रेंड देखिए बाइक का हमने यहाँ पे टैपर्ड कवर को परफेक्ट ओपन कर लिए हैं और यह है बाइक में टाइमिंग केम चेन लगा हुआ है। इसके ऊपर एक टाइमिंग स्पॉकेट लगा ऊपर वाला। तो इसको पॉइंट को हमने इस सामने कर लिया। करेंग को हमने मूव करके इसको करेंग के ऊपर जो कट लगा हुआ है यहाँ पे, इस कट को और इस यहाँ पे एक पॉइंट है, दोनों को हमने सेंटर कर लिए। अब यहाँ पे देखिए टाइमिंग चेन कितना ज़्यादा ढीला हुआ है, ढीला पड़ा हुआ है। तो अभी हम क्या करेंगे, सबसे पहले आप चाहे तो इस बोल्ट को ओपन भी कर सकते हैं, नहीं भी ओपन करना चाहते तो भी टाइमिंग चेन जो हमारा बाहर निकल जाता है। चलिए फटाफट चाहे हम टेंशनर को पहले एडजस्ट करके उसको छोटा कर लेते। लाइए कुछ इस तरह से हम इसको एडजस्ट कर देंगे। टाइमिंग चेन कितना ज़्यादा ढीला होगा देखिए यहाँ पर। अब देखिए ये एडजस्टर पीछे चला गया, टाइमिंग चेन कितना ज़्यादा ढीला हो गया। अब इस केम को हम आहिस्ते से बाहर निकाल लेंगे। देखिए बिल्कुल आहिस्ते से हम केम से बाहर निकाल ले टाइमिंग चेन को। केम भी हमारे खुल करके बाहर आ जाएगा। देखिए बोल्ट को भी ओपन नहीं किया, बिल्कुल आसानी से टाइमिंग चेन हमारा बाहर भी निकल गया। अब देख लीजिए बिल्कुल आहिस्ते से बाहर निकल गया। तो अब चलिए इसको हम बाहर में साइड में रख लेते हैं। सभी पार्ट को प्रॉपर डीजल से वॉश करना पड़ेगा, क्योंकि इंजन ऑयल का भी देख रहे कलर बैन बजा हुआ है इंजन ऑयल का भी। तो फ्रेंड देखिए टाइमिंग चेन हमारा खुल करके बाहर आ गया। अब चलिए देख रहे हैं यहाँ पे इंजन का बिल्कुल बैन बजा हुआ है, क्योंकि इंजन बिल्कुल काला काला हो गया है। सही पार्ट को प्रॉपर हम अच्छा से पहले डीजल या पेट्रोल से वॉश कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम नया टाइमिंग चेन डालेंगे, जिसको हम लोग कैम चेन बोलते हैं। चलिए फटाफट से सभी पार्ट को पहले हम वॉश कर लेते हैं। टाइमिंग चेन का प्राइस क्या है, उसका पार्ट नंबर क्या, डीपली आपको दिखलाएंगे। चाहे आपके पास अपाची RTR 160 BS3 है, BS4 है, या फिर आपके पास अपाची BS6 का फर्स्ट मॉडल है, सेकेंड मॉडल है, उन सब में एक ही टाइमिंग चेन परफेक्ट फिट हो जाएगा। बट
अपाची 4V नहीं होना चाहिए। 4V में दूसरा टाइमिंग चेन फिट, अपाची 2V में जो है दूसरा टाइमिंग चेन फिट होता है। ये 2 बल्ब का बैक है। एक आता है अपाची 4V जिसमें 4 बल्ब लगा रहता है। ये अपाची 2V RTR 160 है। तो चलिए आपको फटाफट से टाइमिंग चेन का स्टेप बाय स्टेप बतलाते हैं। तो फ्रेंड देखिए सभी पार्ट को हमने परफेक्ट अच्छा से इसको क्लीन कर लिया। आप देखिए सभी पार्ट को हमने प्रॉपर अच्छा से क्लीन कर लिए, पेट्रोल से हमने क्लीन किया। अब चलिए फटाफट से बाइक में हम टाइमिंग चेन को सेटिंग करते हैं। देखिए आप, उसके बाद हम बात करते हैं केम को भी कुछ इस तरह से हमने परफेक्ट यहाँ पे क्लीन कर लिए हैं। ये इसका प्राइस हो गया और ये इसका पार्ट नंबर। चाहे तो आप दोनों का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आपको काफी काम आएगा। ये इसका प्राइस है, ये इसका पार्ट नंबर है। सेंटर नहीं रहेगा तो फिर आपका बाइक का टाइमिंग परफेक्ट सेटिंग नहीं। इस तरह से आप मूव करके देखिए, इसको इस तरह से आगे पीछे कीजिएगा तो थोड़ा इधर लेफ्ट जाता है, थोड़ा राइट जाता है। दोनों का आपको सेंटर इसको बीचों बीच रखना है, आपको इस सेंटर में रखना है। देखिए परफेक्ट सेंटर हम कर लिए, करेंगे हमारा प्रॉपर इस सेंटर में। तो इससे होगा पिस्टन जो हमारा ब्लॉक में लगा, पिस्टन हमारा ऊपर आ जाता है। पिस्टन अभी टॉप में है, टॉप डेड सेंटर में पिस्टन है। दोनों वाल्व अभी सही है। अब उसके बाद केम को कुछ इस तरह सेटिंग करेंगे। तो केम से तो हमने टाइमिंग स्पॉकेट को तो बाहर निकालने। अब आप लोग सोचे कैसे टाइमिंग को सेट करेंगे, तो आपको लाइव प्रूफ टाइमिंग सेटिंग करके दिखलाएंगे। बिल्कुल आसानी से टाइमिंग सेट हो जाएगा। फ्रेंड्स ये देखिए न्यू वाला टाइमिंग चेन है। चलिए इसको फटाफट से इसके अंदर सेटिंग कर लेते हैं। पहले सेटिंग करने से पहले यहाँ पे कुछ इस तरह का आपको लॉक दिखला है। ये लॉक है, तो इस लॉक को आपको ऊपर में यहाँ पे रखना है। देखिए नजदीक से दिख लो, देखिए इस लॉक को हम यहाँ पे रख दिए हेड के पास। अब जस्ट उसके बाद केम को सेटिंग करना है। तो केम को पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको सेंटर कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरह से हम सेंटर कर लिए, कुछ इस तरह से हम अभी टाइमिंग को परफेक्ट सेटिंग कर लिए हैं। अब क्या करना है, आपको सीधा आपको थोड़ा केम को क्रॉस करना है, बिल्कुल आहिस्ते से आपको टाइमिंग चेन को सेट कर देना है। परफेक्ट हमारा एक ही बार में टाइमिंग हमारा परफेक्ट सेटिंग हो गया। इस नट को ओपन किया, हम टाइमिंग को परफेक्ट सेटिंग कर ले, टाइमिंग चेन भी रिप्लेस कर दिए। और ये दोनों जो टाइमिंग स्पॉकेट का जो केम में बोल्ट लगा, बोल्ट भी ओपन नहीं करना पड़ा। बिल्कुल सिंपल सा ट्रिक आप देखिए फॉलो किया और प्रॉपर हमारा टाइमिंग चेन रिप्लेस भी हो गया। देखिए सबसे पहले बात करें टाइमिंग स्पॉकेट पे कट है, इस कट को आपको इस फेस में रखना है, इस सेंटर में। देखिए प्रॉपर अभी हमारा सेंटर में है। जस्ट उसके बाद ये जो रखना है, इसको रखना है इस सेंटर में, इसको इस सेंटर में रखना है, ना कि इस सेंटर में रखना है। इस सेंटर में रखेंगे तो इसके लिए मैग्नेट फिट करना पड़ेगा, उसके बाद ही इस सेंटर में हम रखेंगे। अगर बिना मैग्नेट का हम टाइमिंग सेटिंग करें तो उस टाइम इस कट को आपको ऊपर वाले सेंटर में रखना है। मैग्नेट लगा करके टाइमिंग सेट करेंगे तो इसका पंचिंग जो है सेंटर आ जाए। देखिए यहाँ पे भी एक पंच किया है, यहाँ पे पॉइंट है और यहाँ पे टी लिखा हुआ है और यहाँ पे एक मार्का किया। देखिए दोनों सेंटर हमारा परफेक्ट मिल गया और ये सेंटर यहाँ पे हमारा परफेक्ट मिल गया। तो आप देख ले टाइमिंग हमारा बिल्कुल परफेक्ट सेटिंग है। अब चलिए सभी पार्ट को फटाफट से हम टाइट कर लेते हैं। जो टाइमिंग चेन था उसका काम मेरा फाइनली कंप्लीट हो गया। मैग्नेट कवर को हमने परफेक्ट सेटिंग कर लिया, उसका टैपर्ड कवर को परफेक्ट सेटिंग कर लिए। अब उसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं थोड़ा बहुत जो इंजन ऑयल जो यहाँ से लीकेज कर रहा था, जम गया था। उसके लिए यहाँ पे इसको प्रॉपर अच्छा से डीजल से इसको वॉश, डीजल से यहाँ से प्रॉपर इसको वॉश करेंगे। जस्ट उसके बाद वॉशिंग पर जाएगा तो उसको प्रेशर डाल डाल करके इसको टोटल यहाँ से जो भी लगा इंजन ऑयल उसको साइड कर देंगे। क्योंकि आपको देखिए फेस जो है मेन ये फेस है, तो इसको हमने प्रॉपर पेट्रोल से अच्छा से क्लीन करके इसको रेजी बॉन्ड डाल करके इसको टाइट किया है। तब यहाँ इंजन ऑयल लीकेज का कोई चांस ही नहीं बन रहा है। अब पुराना जो इंजन ऑयल लीकेज वाला है इसको तो अब बाहर निकालना पड़ेगा, क्योंकि काफी दिन से इंजन ऑयल लीक कर रहता है और इंजन हीट होता है। उस टाइम इस पर धूल मिट्टी जमा रहती है, सूख करके देख रखी तरह बैठ गया है। इसको साइड करने के लिए, इसको छुड़ाने के लिए यहाँ पे प्रॉपर डीजल से रगड़ रगड़ के इसको साफ करना पड़ेगा। जस्ट उसके बाद वॉशिंग पे जाएगा तो प्रॉपर ये हट जाएगा, बिल्कुल नया जैसा चकाचक इंजन हो जाएगा। टैंक सेटिंग कर लिया। आपसे बाइक को हम इग्निशन ऑन करते हैं और स्टार्ट करते हैं। बाइक को हम स्टार्ट कर लिया, बाइक हमारा एक सेल्फ में फाइनली स्टार्ट हो गया। अब आप उधर हम साउंड सुना रहे हैं इंजन का। बैक में नहीं टाइमिंग चेन से साउंड आ रहा है, नहीं टैपर से साउंड आ रहा है। जब भी आप बैक का टाइमिंग चेन रिप्लेस करते उस टाइम दोनों टैपर को जरूर चेकअप कीजिए, इनलेट एंड एग्जॉस्ट। इनलेट टैपर में 0.04 mm गैप देते और एग्जॉस्ट में 0.06 mm गैप देते अपाची RTR 160 में। इसी तरह से और भी नॉलेजेबल कंटेंट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। अगर आपको अपाची RTR कोई भी बाइक में कोई प्रॉब्लम लग रहा है तो आप हमसे नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।